अगर आपके पास कोई लिपस्टिक का इस तरीके का ढक्कन खाली हो तो बीच का सिरा कट कर लें और थोड़ा थोड़ा सा मेहंदी लगा लें। एक गोल दवा का ढक्कन ले लें, उस पर भी मेहंदी लगा लें, जिससे आपको मेहंदी लगाना बहुत ही ईजी हो जाएगा। उसके बाद फटाफट से एक बार लिपस्टिक के ढक्कन को एक बार उस दवा वाले ढक्कन से डॉट बना लें। फिर जो लाइन बनी है ना, उसका जो आखिरी हिस्सा उसे थोड़ा थोड़ा सा लाइट कर लें। फिर छोटी सी बुतिया रख लें। उसके बाद सेम प्रोसेस आगे वाला भी रिपीट कर लें, उस पर भी छोटी छोटी बिंदियां रखती जाएं। सर्कल को सिर्फ डार्क करें और गोले पर बिंदियां भी रखें। इस तरीके से आगे वाला प्रोसेस को अभी हम आगे बताएंगे। फिर लास्ट वाला जो थोड़ा सा ब्राइडल लुक लगना चाहिए ना, उसे हम इसमें थोड़ी छोटी सी कट्स लगाकर जलेबी बना लेंगे। अगर आपको ये जलेबी बनाना नहीं आता तो आप कोई भी फ्लावर इस्तेमाल कर सकते हैं जो आपको इजीली आए। फटाफट से इस तरीके से 2 मिनट में बन जाते हैं। मुझे तो लगता है ये बहुत ही आसान है, सभी को आता होगा। अगर नहीं आता तो कोई बात नहीं, आप कुछ भी अंदर भर सकते हैं जिससे आपको ब्राइडल वाला फील आएगा। उसके बाद लास्ट वाली जो लाइन होती है ना, उसे हम थोड़ा सा डार्क कर लेंगे। हाँ भाई, अब आप इतना देख ही लिए तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लिया करें। तो चलो आगे का प्रोसेस बताते हैं। इसमें जो है, जो हम 4 खाने को थोड़ा सा लाइट कर लेंगे, ऊपर से फिर सेम प्रोसेस को छोटी छोटी सी जलेबी बना लेंगे। ये इस तरीके से उसे चारों तरफ नहीं बनाना है, और ये बीच वाला चाबी की आकार से इसमें फ्लावर बना लेंगे। बहुत ही सिंपल है। फिर आगे सेम प्रोसेस को रिपीट कर लेंगे। उसके बाद उस पर थोड़ी थोड़ी सी छोटी छोटी जलेबी बना लेंगे। बस 2 ही सिरा हम बनाएंगे, इसे ध्यान रखना है, क्योंकि तभी तो इसमें फ्लावर वाला लुक आएगा। फिर सेम प्रोसेस को रिपीट कर लेंगे। उसके बाद आगे वाला जो सिरा है, हम उसे आपको अभी लास्ट में दिखाएंगे। अब जो इसमें हम 4 खाना बनाए थे, उसमें एक खाने को छोड़कर एक खाना भरते जाएंगे। बस कुछ भी नहीं करना, बहुत ही सिंपल है। इस तरीके से आपकी मेहंदी भी आसान हो जाएगी और आपको लगाना भी बहुत ही ईजिली आ जाएगा। उसके बाद आप अगर कभी मेहंदी लगाए भी नहीं होंगी, फिर भी कोई दिक्कत नहीं होगी। इस तरीके से आगे आने वाली वीडियो को भी बता दिया करें कि क्या लाएं। फिर एक लाइन इस तरीके से ड्रॉ कर लें। इस लास्ट में एक फ्लावर के इस साइड से दूसरी साइड से भी उसी सेम प्रोसेस को करें, जिससे देखने में एक पत्ती का आकार आ जाएगा। फिर छोटी छोटी सी बिंदिया के टाइप पे आकार थोड़ा सा प्रेस करके खींचते जाएं, जिससे ये एक पत्ती वाला लुक आ जाएगा और हमारी मेहंदी जो है ना, थोड़ा सा ब्राइडल। और दूसरी साइड में छोटी छोटी बिंदिया को रिपीट कर लेंगे। हाँ, सेम प्रोसेस में इसी तरीके से करते जाएंगे, जिससे आपको देखने में इजी लगता होगा, करने में तो इससे भी ज्यादा इजी है। ऐसा नहीं, जो मेहंदी की डिजाइनें होती है वो बहुत ही आसान भी होती हैं, लेकिन उसे समझाने वाला अच्छा चाहिए। फटाफट से हम इस तरीके से फिंगर के उंगली को नाखून पर भर लेंगे। अगर आपकी मर्जी हो तो भर सकते हैं, वरना स्किप भी कर सकते हैं। लेकिन हाँ, इससे करने से एक अच्छा लुक आता है। फटाफट से हम चैनल को सब्सक्राइब और लाइक कर दे।